कर्नल शंभू डिफेंस एंड स्पोर्ट्स एकेडमी में 75वां गणतंत्र दिवस धूमधाम से मनाया गया। इस अवसर पर एकेडमी में आयोजित कार्यक्रम में पूर्व केंद्रीय मंत्री श्री सुभाष महरिया ने ध्वजारोहण किया और परेड की सलामी ली। कार्यक्रम में जेएटी के पूर्व सरपंच भागीरथ सिंह ने माल्यार्पण कर और एकेडमी की संचालिका सोनिया शेखावत ने पुष्प गुच्छ भेंट कर पूर्व केंद्रीय मंत्री श्री सुभाष महरिया का स्वागत किया। इस अवसर पर पूर्व केंद्रीय मंत्री श्री सुभाष महरिया ने संस्था की वेबसाइट लॉन्च की और एकेडमी के विजिटर रजिस्टर में हस्ताक्षर किए। कार्यक्रम में एकेडमी के प्रांगण में वृक्षारोपण भी किया गया। एकेडमी की संचालिका सोनिया शेखावत ने अपने स्वागत भाषण में कार्यक्रम में आए सभी गणमान्यों का स्वागत किया और संस्था की गतिविधियों व भावी योजनाओं की जानकारी दी। गुड मॉर्निंग एवरीवन। ऑन द 75th इंडिपेंडेंस डे आई सोनिया ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स एंड स्टाफ मेंबर्स ऑफ कर्नल शंभूज डिफेंस एंड स्पोर्ट्स अकेडमी एक्सटेंड अ वेरी वार्म वेलकम टू श्री सुभाष महरिया जी आवर चीफ गेस्ट all other dignitaries and parents to our academy to grace the event, guide and motivate us to greater heights. I would like to wish you all a very happy Independence Day. India is a country of unity in diversity. More than 121 languages are spoken in different states. There are more than 270 mother tongues. Each state has different culture. Despite all this, our country is one. Citizen of every state celebrates 15th August our Independence Day with great pride. This day is it also signifies that the independence was not achieved easily and have been possible because of lot of sacrifices by known and unknown freedom fighters for a very long time. Today we remember and pay tribute to our freedom fighters. On this day, from this podium, I would like to inform you all about the journey of our academy, which came in existence on 16th January 2021. The achievements of our academy are commendable for an institute which will complete 2 years on 16th January 2023. It is only possible because of good wishes of you all and blessings of Almighty. Before I dwell upon the milestones, I would like to pay homage to the inspiration as the soul behind the academy, that is Karnal Shambhu Singh Rathore, my father-in-law. He was a true soldier in essence. He was an alumnus of Sainik School, Chittorgarh, NDA and IMA. A tall, energetic sportsman who was always full of energy and a kind-hearted person. He excelled in physicals and sports with a PT merit card, riding spurs and excellent marksman. He was part of the academy hockey and basketball teams. He got commissioned into the 5th Battalion, the Jat Regiment Filora on 10th June 1978. During the illustrious service spanning 35 years, he served in various terrains varying from high glacier mountains to scorching deserts and held various important instructional and staff appointments including instructor at Commando Wing Infantry School Belgaum, DAAG at 5 Mountain Brigade along Arunachal Pradesh. He served 3 tenures at NCC where he was instrumental in positively shaping the young NCC cadets' future. On 28th April 2014, at the age of 56 years, he moved to heavenly abode. He had a strong urge to serve the society and to uplift the economic conditions. What better than providing a platform for the youth to join belted force? I draw my inspiration from a closely cherished dream of my father-in-law, late Karnal Shambhu Singh Rathore. I would like to place on record that our ISO certified Defence Academy was first to start Defence Academy for girls in Sikar. So please give a big round of applause, which empowered girls to join armed forces. At the end of my speech, I would like to inform you all that we will be starting SSB coaching
by November 2022, and today the Kanchanaburi Defence and Sports Academy's website will be launched by our chief guest, Shri Subhash Mehra ji. At the end, I would like to thank each one of you for making this event a grand success. Thank you so much. Jai Hind, Jai Bharat. कार्यक्रम में पूर्व केंद्रीय मंत्री ने संबोधित करते हुए कहा, स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ देश की आजादी के 75 साल के आज के इस अमृत महोत्सव स्वतंत्र देश कार्यक्रम में हमारे बीच आदरणीय ऋषपाल सिंह जी, आदरणीय भागीरथ सिंह जी, आदरणीय अशोक जी भाई, आदरणीय गोपाल जी, आदरणीय राजेंद्र जी मीणा, बहन पूर्ण कंवर जी, सभी निदेशक मंडल के सदस्यगण, सभी हमारे स्टाफगण, प्रिंसिपल महोदय, उनके सभी साथीगण, आए हुए सभी मेहमानगण, रिश्तेदारगण, मित्रगण, भाई बहन और मेरे प्यारे छोटे भाई और बहनों, देश की आज़ादी का पर्व है आज जो हम मना रहे हैं। उसके ठीक 75 साल पहले हमें जाना होगा कि हमारे पूर्वजों ने, बहादुर सेनानियों ने, देश के आम नागरिक ने आजादी के लिए कितना लंबा संघर्ष किया। आज जो हम खुले में सांस ले रहे हैं वो उन्हीं की देन है, इसलिए उन्हें बारंबार प्रणाम, सत सत नमन। आजादी के मायने क्या है, ये वहां जाना जा सकता है जो देश आजाद नहीं है। आज भी बहुत से तानाशाह देश हैं जहां पर आम जनता की हालात क्या है ये किसी से छुपे हुए नहीं है। आजाद भारत में आजादी से लेकर अब तक प्रजातंत्र के मूल्यों का अगर किसी देश के दिल में गहराइयों से जाना जा सकता है तो दुनिया जानती है कि भारत वर्ष वो देश है जहां लोकतांत्रिक मूल्यों का बहुत बड़ा महत्व है, और दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी अगर कहीं है तो वो हमारे हिंदुस्तान में है। एक सिस्टम बना हुआ है, संविधान में हम सब बंधे हुए हैं, तिरंगे के सम्मान में हम सब हमारा सर कटाने को तैयार रहते हैं। 130 करोड़ लोगों का देश, कितनी भाषाएं, कितना पहनावा, कितने प्रकार का आर्थिक असामंजस्य, किस प्रकार से हम देश को विकासशील से विकसित देश की ओर ले जा सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासंघ ने भी ये माना है कि हमारा देश हिंदुस्तान एकमात्र ऐसा देश है जहां लोकतांत्रिक मूल्यों का आम जनता तक आखिरी कड़ी तक महत्व है। पंचायत से लेके पार्लियामेंट तक हर जगह जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों को पूर्ण अधिकार है। इसलिए यही हमारे लिए सबसे बड़ी खूबी है कि आज छोटे बड़े का अंतर धीरे धीरे खत्म हो जाना चाहिए, वो खत्म होता जा रहा है, लेकिन आर्थिक दृष्टि से एक रूपता और समानता में भारी कमी है, जिसके लिए आने वाले समय में आप और हम सब मिलकर इसमें सब प्रयास करेंगे। मैं शंभु डिफेंस एकेडमी के सभी संस्थापकों से बहुत अच्छा वातावरण, बहुत अच्छा अनुशासन, बहुत ही ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के लिहाज से बहुत बढ़िया ट्रेनिंग, इसलिए इन बच्चों के भविष्य के उज्जवल कामना के साथ मैं मेरी वाणी को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत। स्वतंत्रता दिवस पर आयोजित इस कार्यक्रम में कई वक्ताओं ने अपने विचार रखे और अभ्यर्थियों ने प्रस्तुतियां दी, तो देखिए अकेडमी के छात्र छात्राओं द्वारा दी गई प्रस्तुतियों की झलकियां। Thank you.
दिल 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 दिल